हे व्हाट इज अप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मेरा नाम है भारत और आप देख रहे हैं स्वैग टेक। तो जैसे कि मैं प्रॉमिस करता हूं मैं जल्दी आऊँगा, इस बार मैं फिर से लेट हो गया। अब की बार तो काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया। वैसे भी हमें लोग कितने देखते हैं, पर चलो जो भी देखते हैं, मैं उनके लिए आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ। आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपना कस्टम पीसी कैसे बिल्ड कर सकते हैं बिना किसी टेक्निकल नॉलेज के और बिना किसी प्रीवियस एक्सपीरियंस के। ये जो वीडियो है ये एक वीडियो नहीं होगी, मैं 6 से 7 वीडियोस बनाऊंगा और उनकी एक पूरी सीरीज बनाई जाएगी जिसके अंदर हम हर एक टॉपिक को डिटेल में कवर करेंगे। जितने भी कंपोनेंट्स लगते हैं एक पीसी के अंदर हम सब के बारे में बात करेंगे। क्योंकि देखो, आज से 1 साल पहले मैंने भी अपने लिए एक कस्टम पीसी बिल्ड किया था जो आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं। इसको बनाने के लिए मुझे काफ़ी मेहनत लगी, काफ़ी रिसर्च लगी, क्योंकि उस टाइम पे देखो मुझे पीसी के बारे में नॉलेज तो थी, पार्ट्स क्या होते हैं, बट कौन से लेने चाहिए, उनमें सीरीज़ कौन कौन सी होती हैं और कौन कौन सी जनरेशन्स होती हैं, ऐसे करके बहुत सारी मतलब टेक्निकलिटीज़ होती हैं। तो इन सब चक्कर में ना मेरा बहुत दिमाग घूम गया था और मुझे काफ़ी टाइम लग गया रिसर्च करने में। तो मैं ये सोच रहा था कि अगर आज के डेट में किसी नए बंदे को पीसी बनाना हो तो उसके लिए कितनी आफत है। वैसे भी इतने सारे कंपनीज़ हैं, इतने सारे मॉडल्स हैं, तो आप कैसे डिसाइड करें कौन सा पार्ट आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो इन्हीं चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो पीसी बनाने के लिए आपको 2 बेसिक चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। पीसी चलता किस पे है? पीसी चलता है सॉफ्टवेयर पे, और बना किन चीज़ों को होता है? जो होता है हार्डवेयर। तो सॉफ्टवेयर क्या है? सॉफ्टवेयर है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम बोले तो जैसे आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं और एप्पल वाले iOS यूज़ करते हैं, तो उसी तरीके से जो आपका पीसी होता है उसके अंदर आप विंडोज़ डाल सकते हैं, लिनक्स डाल सकते हैं और उबुंटू डाल सकते हैं। विंडोज़ ही सबसे कॉमन है, जैसे कि सब लोग यूज़ करते हैं। लिनक्स वगैरह कम यूज़ करते हैं, कोडिंग वगैरह, फिर हैकर्स वगैरह होते हैं वो ज़्यादा यूज़ करते हैं। और उबुंटू तो मेरे को भी नहीं पता कि कौन यूज़ करता है। तो ठीक है, विंडोज़ जैसे अब आपने सुना होगा विंडोज़ 7, विंडोज़ 8, विंडोज़ 10, अभी लेटेस्ट विंडोज़ 11 चल रही है। ठीक है, अब आते हैं हार्डवेयर के ऊपर। हार्डवेयर के अंदर जो सबसे मेन कंपोनेंट होता है वो अपना कैबिनेट। ठीक है, जो आप पीछे देख सकते हैं। हाँ, इसको सीपीयू नहीं कहते हैं, मुझे भी नहीं पता था, इसको बोलते हैं कैबिनेट। ठीक है, इसके अंदर सीपीयू होता है। ठीक है, उसके बाद आएगा आपको मॉनिटर, कीबोर्ड। ठीक है, फिर उसके बाद माउस, आपका स्पीकर्स एंड जैसे यूपीएस हो गया। तो जो आपका माउस और कीबोर्ड है ये हो गए इनपुट डिवाइस। आप अपने यहाँ से इनपुट दोगे तो जो आप चीज़ें करोगे वो आपके पीसी के अंदर होने लग जाएंगी। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू। और स्पीकर आउटपुट डिवाइस है, आप कोई मूवी देखनी है, गाने सुनने हैं, इस तरीके से आप हेडफोन भी यूज़ कर सकते हैं। और यूपीएस हो गया अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। यूपीएस जब काम आता है जब मतलब आपके यहाँ पे लाइट की काफ़ी दिक्कत हो और आपके जो घर में इन्वर्टर लग रहा है उसके अंदर यूपीएस ना हो। ठीक है, और इस बारे में भी हम बाद में बात करेंगे। तो अब आ जाते हैं कैबिनेट के अंदर। कैबिनेट के अंदर होते हैं आपके 8 मेन कंपोनेंट्स, जैसे सीपीयू, जीपीयू, रैम, मदरबोर्ड, पीएसयू, फिर आपको कोई एक्सटर्नल कूलर, एक आपका केस हो गया, और आपके स्टोरेज डिवाइसेस जैसे कि आप हार्ड डिस्क लगाना चाहेंगे, एसएसडी लगाना चाहेंगे। तो जितने भी मैंने आपको कंपोनेंट बताए इनके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीपीयू के बारे में। सीपीयू बोले तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, आपके मतलब पूरे पीसी का दिमाग। सीपीयू होता है ब्रेन। ठीक है, तो आज के डेट में सीपीयू 2 मेन मैन्युफैक्चरर्स बनाते हैं, एक इंटेल और एक एएमडी। दोनों के ही फैन बॉयज जैसे एंड्रॉयड और आईओएस। ठीक है, बट ये जो डिबेट है थोड़ी सी कम है, क्योंकि जो पीसी कम्युनिटी है वो वैल्यू फॉर मनी ज़्यादा देखती है, ना कि ब्रांड फेवरिज्म कम करती है। बट हाँ, स्टिल फैन बॉयज तो होते हैं। सीपीयू मैन्युफैक्चरिंग के अंदर 2 मेन ब्रांड्स हैं, एक इंटेल और एक एएमडी। ठीक है, दोनों ही काफ़ी अच्छे प्रोसेसर बनाते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपका यूज़ के सिनारियो क्या है और आपको काम क्या करना है उस प्रोसेसर से। तो उस बेसिस पे हम डिसाइड करेंगे कि आपको कौन सा ब्रांड चूज़ करना चाहिए। तो हर कंपनी अलग अलग मॉडल्स बनाती है, जैसे गाड़ियाँ होती हैं, गाड़ियों के अलग अलग मॉडल्स होते हैं, उन मॉडल के भी अलग अलग वेरिएंट्स। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात कर लेते हैं मारुति है, मारुति की स्विफ्ट हो गई, वैगनआर हो गई, ऑल्टो हो गई। अब उनके अंदर भी स्पेसिफिकली मॉडल्स आते हैं। तो ऐसे ही प्रोसेसर के भी अलग अलग मॉडल्स होते हैं। जैसे सबसे बेसिक होगा आपका इंटेल सेलेरॉन हो गया, फिर उसके बाद आ गया पेंटियम, फिर इंटेल कोर i3, कोर i5, i7 एंड i9। इसी हिसाब से एएमडी के अंदर होते हैं एएमडी एथलॉन, एएमडी राइजन 3, राइजन 5, राइजन 7, राइजन 9 एंड एएमडी थ्रेडरिपर। तो ऊपर से नीचे तक जो मैंने नाम लिए हैं उनकी परफॉर्मेंस इंक्रीज होती जा रही है। ये इस हिसाब से है, हर साल इनका एक नई जनरेशन आती है हर एक प्रोसेसर की। जैसे हर गाड़ी का नया मॉडल आता है, इसी हिसाब से इनकी हर एक जनरेशन आती है। मैं गाड़ी के हिसाब से यूँ बता रहा हूँ क्योंकि गाड़ी के बारे में ऑलमोस्ट सबको नॉलेज होती है, तो उससे आप एक वो रिलेटेबिलिटी बना सकते हैं। ठीक है, तो अब हम जो मेन डिसाइड करते हैं सीपीयू, वो डिसाइड करेंगे कि आपको आपके पीसी से काम क्या करना है एंड आपका बजट कितना है।
आई समझ में? ये दोनों चीज बहुत मेन फैक्टर हैं, बजट एंड आपका वर्क फ्लो। पीसी बनाना जरूरी नहीं है कि अगर आपको मान लो आपको खाली एक MS Excel की फाइल खोली है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनानी है, तो आप 1.5 लाख का पीसी बना लें। नहीं, वो काम एक 25,000 के सिस्टम पे भी बहुत अच्छे से हो सकता है। और वहीं आपको गेम खेलने हैं और बहुत हाई एंड गेम खेलने हैं और आपका बजट रिस्ट्रिक्टेड है, तो वो चीज़ भी पॉसिबल नहीं है। तो इन्हीं चीज़ों को देख के हम पीसी बिल्ड करेंगे। इंटेल करंटली अपने 12th जनरेशन के ऊपर है, लेटेस्ट जो उनकी जनरेशन है वो 12th है। तो देखो आप आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि कोई प्रोसेसर कौन सी जनरेशन का है? तो क्या होता है कि जो ये प्रोसेसर होते हैं इनके नाम ही इस तरीके से होते हैं। फॉर एग्जांपल इंटेल कोर i5 12400F 12500, तो जो स्टार्टिंग है 12 है ना, ये आपको बता रहा है कि कौन सी जनरेशन है। इसी तरीके से जो 11 जनरेशन के प्रोसेस होंगे वो होंगे 11400F 11500। तो ये अलग अलग मॉडल्स हैं, यही नहीं कि खाली यही 2 मॉडल आते हैं, बहुत सारे आते हैं। मैं एक आपको एग्जांपल दे रहा हूं कि आप कैसे आइडेंटिफाई करें कौन सा प्रोसेसर कौन सी जनरेशन का है। सिमिलरली राइजन के अंदर भी ऐसा ही होता है, जो AMD बनाती है। फॉर एग्जांपल राइजन 5 2600 आता है, 3600 आता है, ये पुरानी जनरेशन होगी। और जो भी करंटली चल रहा है वो है राइजन 5 5600, राइजन 7 5800X, इस हिसाब से। तो जो स्टार्टिंग के इनिशियल्स है वो आपको बता देंगे कि कौन सी जनरेशन है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपको कौन सा प्रोसेसर ले रहे हैं या फिर कौन सी जनरेशन का आप देख रहे हैं, ठीक है। अब देखो मैं फ़ोन की हेल्प ले रहा हूँ इसलिए क्योंकि मेरे को ना हर सारी चीज़ें याद नहीं रहती, बहुत सारी चीज़ें बात करने की, तो मैं कुछ चाहता नहीं मैं इंपॉर्टेंट चीज़ भूल जाऊँ, ठीक है। तो आपको कैसे चूज़ करना है कि आपको कौन सा पीसी ले, ये बात हमारी पहले हो गई थी। पहले आपको अपना वर्क फ्लो डिसाइड करना पड़ेगा कि वो काम क्या करना है। दूसरी चीज़ आपका बजट कितना है, ठीक है। तो मैंने इसको मेन 3 कैटेगरीज हैं उसके अंदर मैंने डिवाइड कर लिया है। पहली कैटेगरी है स्टडी एंड कोडिंग। स्टडी एंड कोडिंग के लिए तो देखो बेसिक मैं बताता हूँ, बहुत ही बेसिक सा प्रोसेसर चल जाएगा। अगर आपको थोड़ी एडिटिंग भी करनी है तो थोड़ा मीडियम। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, देखो इंटेल पेंटियम और कोर तो आज की डेट में क्या ही यूज करता है, उनके बारे में हम बिल्कुल बात नहीं करने वाले हैं क्योंकि देखो वो तो बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड बजट हो गया। हम मेन बात करेंगे कोर i3 से या फिर AMD Ryzen 3 से। वो देखो एक एंट्री लेवल प्रोसेसर होते हैं जो काफ़ी टाइम तक लास्ट भी करेंगे और उनकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी काबिले तारीफ हो गई है। देखो जो आज से 10 साल पहले जो प्रोसेसर आते थे ना बेसिक रेंज के, उनमें इतना दम नहीं होता था, बट जो आज की डेट में एंट्री लेवल प्रोसेसर आ रहे हैं उनके अंदर काफ़ी परफॉर्मेंस एबिलिटीज़ है। तो ये मत समझना कि अगर हमारा एंट्री लेवल का है तो उसकी परफॉर्मेंस कम होगी। पढ़ाई के लिए और कोडिंग के लिए आप इंटेल का i3 या फिर AMD का Ryzen 3 वहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। एंड मैक्सिमम मैं आपको बोलूँगा कि आप इंटेल i5 और Ryzen 5 तक जाएँ, क्योंकि देखो वो भी मैं उनके लिए बोलूँगा जिनको थोड़ी हाई लेवल की कोडिंग करनी है, जैसे इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं, उनको ये है कि मेरे को 4-5 साल पीसी चलाना ही है अपना, और मतलब मैं थोड़े बहुत गेम्स भी खेल सकता हूँ, मतलब थोड़ा लोड रहेगा आपके पीसी पे, तो आप Ryzen 5 की तरफ या i5 की तरफ जाएंगे। नहीं तो i3 एंड Ryzen 3 भी सफिशिएंट है, कोई भी जरूरत नहीं है आपको कुछ और लेने की। ये हो गया कि नॉर्मल बजट रेंज का, ठीक है। और वर्क फ्लो के हिसाब से भी यही 2 प्रोसेसर सूटेबल बैठते हैं आपके लिए। ये प्रोसेसर किन लोगों के लिए? जिनको मल्टीमीडिया देखने का है, ठीक है, जिनको थोड़ी बहुत एडिटिंग करनी है, बहुत लाइट वेट कोडिंग करनी है, स्टडीज करनी है, जैसे आपकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं या फिर आपको कोई यूट्यूब वगैरह देखते हो, मूवीज वगैरह देखते हो, तो उनके लिए ये बेस्ट है, ठीक है। इससे ऊपर बढ़ने की आपको कोई नेसेसिटी ही नहीं है। अगर आपके पास पैसा है तो भी मत जाओ, और आपको आग लगानी तो लगा सकते हो, देखो वो तो मेरे हाथ में है नहीं, ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी बात करेंगे हम गेमिंग के लिए। देखो गेमिंग के लिए मुद्दा क्या है, गेमिंग के लिए हमको थोड़ी प्रोसेसर चाहिए क्योंकि आजकल के जो गेम्स हैं वो काफ़ी CPU इंटेंसिव भी होते जा रहे हैं, और एक बेसिक रिक्वायरमेंट होती है कि हाँ इतनी स्पीड तो हमें अपने प्रोसेसर में चाहिए, तब जाके और चीज़ों का यूज़ होता है, जैसे GPU वगैरह हो गए, ठीक है। तो गेमिंग अगर आपको करनी है और आपका मतलब मैं रिकमेंडेड जो मेरा प्रोसेसर होगा वो होगा इंटेल का i5 या फिर Ryzen 5, ठीक है। और अगर आपको गेमिंग के साथ स्ट्रीमिंग भी करनी है, थोड़ी अच्छे लेवल की एडिटिंग भी करनी है, तो आप क्या कर सकते हैं, Ryzen 7 के साथ या इंटेल i7 के साथ भी जा सकते हैं। उससे ऊपर जाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। ये आपको एक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ, अब इसमें मेरे से अड़ने मत आ जाना कि भाई तू तो यही बता रहा है, तो वही बता रहा है। देखो मैं एक उस आदमी के लिए वीडियो बना रहा हूँ जिसको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, तो उनको एक थोड़ा बेसिक आइडिया हो जाए। टेक्निकलिटीज़ बहुत होती है। अगर आपका रिस्ट्रिक्टेड बजट है तो जो Ryzen 3 है, Ryzen 3 का एक 3300X प्रोसेसर आता था, वो भी गेमिंग में उतना ही सुपीरियर था जितना Ryzen 5 3600 था, ऑलमोस्ट कंपेरेबल था। तो जिनका बजट कम था वो उधर भी जा सकते हैं। पर हम ये जो माइन्यूट एक्सेप्शंस है इनके बारे में हम बात नहीं करना चाहेंगे, हम बात करेंगे मेन मुद्दे के ऊपर, ठीक है। हमें मेन मसाला चाहिए, ना कि पूरी दाल चाहिए, ठीक है। तो बात जैसे कि हम कर रहे थे, तो हाँ गेमिंग के लिए Ryzen 5 एंड इंटेल का i5 बेस्ट रहेगा। और आपको थोड़ी सुपीरियर एडिटिंग वगैरह करनी है, फिर आपको स्ट्रीमिंग भी करनी है गेमिंग के साथ, तो i7 एंड Ryzen 7 बहुत ही इनफ है। अगर आप बेटर प्रोसेसर लेते हैं तो क्या होता है, देखो मतलब वो मल्टीटास्किंग अच्छा कर सकता है, प्रॉपर लोड के अंदर भी उसकी परफॉर्मेंस डाउनग्रेड नहीं होती। एंड देखो एडिटिंग के अंदर क्या होता है, आपको कोर्स की ज़्यादा जरूरत होती है, ठीक है। तो जितने ज़्यादा कोर्स होंगे उतनी रेंडरिंग फास्ट होती है। गेमिंग में एक थ्रेशोल्ड हिट कर जाता है कि इसके बाद हम ज़्यादा वो नहीं कर सकते, मतलब हमें ज़्यादा CPU का रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं GPU, ठीक है। गेमर्स के लिए थोड़ा स्टैंडर्ड सा CPU लेके और एक काफ़ी अच्छा GPU लेंगे तो आपको गेमिंग परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर लगेगी, ठीक है।
और ये CPU किस लोगों के लिए है, मैंने बता दिया था, गेमर्स के लिए जिनको थोड़ी नॉर्मल स्टैंडर्ड लेवल की एडिटिंग करनी है। जैसे मेरा पीसी बना हुआ है, मेरा पीसी एक गेमिंग पीसी है, ठीक है, मुझे कोई बहुत हाई एंड काम नहीं होते और बहुत बेसिक काम नहीं होते। तो जो मैंने अपने लिए डिज़ाइन किया था वो मैंने Ryzen 7 डिसाइड कर रखा है, क्योंकि मैंने बीच में स्ट्रीमिंग भी करनी थी और मेरे को एडिटिंग वगैरह भी करनी होती है। एंड ओवरऑल मेरे को ये वाला पीसी बढ़िया लगा था। तो जो मेरा कस्टम पीसी है वो है Ryzen 7 का। ये पीसी मैंने कैसे बनाया, इसके अंदर कौन से कंपोनेंट्स है, अगर आपको ये जानना है तो आप कमेंट कर सकते हैं नीचे, मैं इसके लिए एक अलग वीडियो बना दूंगा। अब बात करते हैं थर्ड कैटेगरी के बारे में, जो कि है वीडियो एडिटिंग, जिनकी जॉब है ग्राफिक डिजाइनिंग या फिर बहुत हाई स्केल पे या फिर मतलब कोई बहुत हाई एंड काम करना है उनको, ठीक है, ये पीसी है उनके लिए। तो उनके लिए मैं रेकमेंड करूंगा कि आप भाई Ryzen 7 से या फिर Intel i7 से नीचे बिल्कुल भी ना जाएं, ठीक है। और मोस्ट तो अपना देखो Ryzen 9 हो गया और उसके बाद Intel i9 हो गया, ये तो देखो सबसे सुपीरियर हो गए हायरार्की के अंदर, इनसे ऊपर कुछ भी नहीं आता। हाँ, AMD का थ्रेडरिपर आता है, बट उसके बारे में अलग से बात करेंगे कभी और, वो इस वीडियो में बात नहीं करेंगे क्योंकि वो भी एक्सेप्शन हो गया। जैसे ये पेंटियम, इंटेल के पेंटियम और सेलेरॉन हो गए ना, ऐसे वो भी एक्सेप्शन है, वो बहुत लो थे, ये बहुत हाई है। तो जो वीडियो एडिटिंग करते हैं उनको बहुत ज़्यादा कोर्स की ज़रूरत होती है, बहुत हाई परफॉर्मेंस की ज़रूरत होती है एंड कंटिन्यूस परफॉर्मेंस की ज़रूरत होती है। ये नहीं है कि भैया कि कोई प्रोसेसर है वो थोड़ा चल रहा है फिर दम तोड़ देता है, फिर चल रहा है फिर दम तोड़ देता है, नहीं, उन्हें कंटिन्यूस परफॉर्मेंस चाहिए। तो इसीलिए हम Ryzen 7 या फिर Intel i7 मिनिमम जाएंगे एंड i9 एंड Ryzen 9 तो फिर भी देखो बेस्ट ही रहेंगे। तो ये जो कैटेगरी है उन लोगों के लिए जिनका बजट रिस्ट्रिक्टेड नहीं है या फिर वो अपने काम धंधे के लिए पीसी यूज़ कर रहे हैं, समझ में, या भाई जॉब की बात है तो आपको अच्छी चीज़ यूज़ करनी चाहिए ना, आपका टाइम भी सेव होगा, आपकी एफिशिएंसी भी अच्छी आएगी, ठीक है। तो ये नॉर्मल लोगों के लिए नहीं है कैटेगरी। इसके अंदर भाई देखो, जो भी काम हमने थर्ड कैटेगरी के अंदर कर सकते हैं वो सेकंड में नहीं हो सकते, ना वो फर्स्ट में हो सकते हैं, ठीक है। बट ये उल्टा है, जो काम फर्स्ट में हो सकते हैं वो सेकंड में भी हो सकते हैं, सेकंड वाले काम थर्ड में भी हो सकते हैं। तो इस हिसाब से अगर आपके पास पैसा है तो आपको कुछ नहीं देखना, सबसे मस्त पीसी बनाओ, ठीक है। आपके पास बहुत पैसा है तो कोई ज़रूरत नहीं सोचने की, नहीं है तो भाई देखो लिमिट से बनाओ। और वैसे मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, पैसा वेस्ट नहीं करना चाहिए, बहुत मेहनत से कमता है, तो हाँ तरीके से ही करो। देखो आपको हमेशा ट्राई करना चाहिए आप एक लेटेस्ट जनरेशन का प्रोसेसर ले, क्योंकि देखो हमेशा लेटेस्ट चीज़ें ही अच्छी होती है, बट ऐसा नहीं है कि हमेशा अच्छी होती है। कभी कभार ऐसा होता है कि जो आपका लेटेस्ट जनरेशन का प्रोसेसर है उससे 5 to 10% कम परफॉर्मेंस में आपको एक पुरानी जनरेशन का प्रोसेसर काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल जाएगा, प्राइस ड्रॉप की वजह से। तो ये चीज़ आपको खुद डिसाइड करनी है कि आपको काम कितना करना है और कैसे करना है। तो अब तक हमने सारी बेसिक बातें कर ली हैं, अब इसके बाद आते हैं हम एडवांस चीज़ों के ऊपर। देखो पीसी बिल्डिंग एक छोटी चीज़ नहीं है, ये मैंने चीज़ बेसिक लोगों को बता दी, जैसे कोई बड़े लोग हो गए जिनको समझ में नहीं आता क्या होता है, तो ये बेसिक चीज़ हो गई। अगर आपको और इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप एक काम कर सकते हैं, वीडियो और आगे तक देख सकते हैं। तो अब इसमें हम थोड़ी एडवांस चीज़ों की बात करते हैं। इतनी गर्मी पड़ रही है यार। अब आ जाते हैं इन डेप्थ नॉलेज के अंदर। देखो अगर आप डीप टेक्निकलिटी में घुसना चाहते हैं, पूरी प्रॉपर रिसर्च करना चाहते हैं, स्पेसिफिकेशन के अंदर घुसना चाहते हैं, तो देखो सीपीयू के अंदर मेन पार्ट्स क्या होते हैं, सीपीयू लेते टाइम वो क्या क्या चीज़ देखनी होती है। तो आपको देखना है कि उसके आपके सीपीयू के अंदर कोर्स कितनी है, उसके अंदर थ्रेड्स कितने हैं, उसकी कैश मेमोरी कितनी है, उसकी क्लॉक स्पीड कितनी है, वो ओवरक्लॉकिंग सपोर्ट करता है या नहीं करता है, आपका सॉकेट कौन सा है सीपीयू का, सीपीयू आपका थर्मल थ्रॉटलिंग कितने टेम्परेचर पर करता है, जो उसके साथ आपका कूलर आता है वो कितना अच्छा है, एंड उसकी पावर यूसेज कितनी है। ये सारी चीज़ें होती हैं जिनको हम कंसिडर कर सकते हैं अगर हम एडवांस रिसर्च करें तो ये सारी चीज़ें आपको अपने दिमाग में रखनी होंगी। अगर आपको खुद से रिसर्च करके हर एक चीज़ के ऊपर देखना है तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में ध्यान रखना पड़ेगा। देखो और भी इसको थोड़ा रिफाइन कर देते हैं, आपका कोर्स कितने हैं, थ्रेड्स कितने हैं और आपकी क्लॉक स्पीड कितनी है, ये तो आपको देखने हैं जब आप एक नॉर्मल वर्क पीसी बना रहे हैं, ठीक है। इससे ऊपर आपको कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप गेमिंग कर रहे हैं तो आपको ओवरक्लॉकिंग सपोर्ट चाहिए कि नहीं चाहिए। अगर आपको पता है ओवरक्लॉकिंग क्या है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो ये पॉइंट आपके मतलब का नहीं है, ठीक है। ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात, आपके सीपीयू के थर्मल्स कैसे हैं। देखो सीपीयू है, कोई भी पार्ट है, वो इलेक्ट्रिसिटी से चल रहा है, तो जब वो इलेक्ट्रिसिटी से चलेगा, परफॉर्म करेगा, तो उसमें से हीट निकलती है। वो हीट कितनी निकल रही है, ठीक है, वो कितनी पावर ले रहा है, ठीक है। और जब हीट निकल रही है तो उसके ऊपर देखो हर सीपीयू के ऊपर ना से कूलर लगा होता है, मैं आपको फोटो दिखा दूंगा। वो कूलर है, उसका काम ये होता है कि भाई सीपीयू ठंडा रहे। थर्मल थ्रॉटलिंग ये होती है कि अगर कोई भी चीज़ बहुत गर्म हो जाती है तो उसकी परफॉर्मेंस डाउन कर देता है अपने आप ही, नहीं तो भाई वो फट जाएगा। आई समझ में। अब आप ये चाहोगे तो नहीं कि आप अपने सीपीयू के अंदर आप अपने कैबिनेट के अंदर एक बॉम्ब रख के चलो, तो इसीलिए थर्मल थ्रॉटलिंग हो जाती है। और थर्मल थ्रॉटलिंग हो गई तो आपकी परफॉर्मेंस डाउन हो जाएगी। इसीलिए आपको इंश्योर करना होता है जो आपका सीपीयू है उसके अंदर एक बहुत अच्छा बेहतरीन कूलर लगाओ। अब ये जो कूलिंग वाली बातें हैं हम किसी सेपरेट वीडियो के अंदर बात करेंगे। अब जो गेमर्स हैं उनको क्लॉक स्पीड, कोर्स, कैश मेमोरी एंड ओवरक्लॉकिंग सपोर्ट एंड थर्मल्स, इनके ऊपर आपको कंसिडर करना चाहिए। और भाई देखो जो बीस्ट पीसी बना रहे हैं उनको सब देखना चाहिए, पावर यूसेज भी देखना चाहिए, सब कुछ देखना चाहिए, उनको कुछ नहीं छोड़ना चाहिए। आई समझ में। उनके लिए एक छोटी छोटी माइन्यूट डिटेल भी काम करती है। तो अब बात कर लेते हैं एक और चीज़ के बारे में। तो सीपीयू आते हैं दो तरीके के, एक नॉर्मल सीपीयू हो गया एंड एक सीपीयू विद इंटीग्रेटेड जीपीयू। सीपीयू अगर हम खाली लेते हैं तो जैसे कि Ryzen 3 5600 हो गया या फिर i5 12400F हो गया,
ठीक है, इनके अंदर क्या चाहिए आपको, एक सेपरेट ग्राफिक्स कार्ड चाहिए जिससे आप अपनी डिस्प्ले ले पाएं। डिस्प्ले बोले तो ये देखो आप जो आउटपुट दिख रहा है ना, ये ग्राफिक्स कार्ड की वजह से आ रहा है। अगर आपका बजट कम है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक सीपीयू लेना पड़ेगा इंटीग्रेटेड जीपीयू के साथ। तो जो सीपीयू है उसके अंदर जीपीयू अंदर ही होगा एंड वो वही काम करेगा। ये हम जनरली यूज करते हैं लो बजट वाले पीसीज के लिए, या फिर जिनको खाली बेसिक काम करना है उनके लिए ये यूज होता है। तो अब बेसिक सा एक एग्जांपल ले लेते हैं कि देखो मुझे एक गेमिंग पीसी बनाना है जिसके अंदर मेरे को बेसिक लेवल की एडिटिंग करनी है, पर मैं गेम खेलने का बहुत शौकीन हूँ। ठीक है, तो मैं कैसे डिसाइड करूंगा मेरे को कौन सा सीपीयू चाहिए, इन सब चीज़ों को हम देखेंगे एंड एक पीसी डिजाइन करते हैं। तो चलिए मेरे साथ आप पीसी पे आते हैं, मैं आपको लाइव डेमो दिखाता हूँ कि कैसे मैं डिसाइड करूंगा कि मुझे अपने काम के लिए कौन सा पीसी चाहिए। तो देखो मैं आपको कहता हूँ आप रिसर्च करो, हर एक चीज़ के बारे में नॉलेज लो, बट हाँ आपको इन सब चीज़ों को जानने के बाद ये पता चल गया कि बेसिक फंक्शनैलिटी किस किस चीज़ की क्या होती है, आपको कौन कौन सी चीज़ें नज़र रखनी है। ठीक है, तो चलिए पीसी पे जाके देखते हैं कि कैसे आप फाइंड करेंगे अपने लिए बेस्ट प्रोसेसर। और मैं आपको अपने तरीके से दिखाता हूँ कि जब मैंने पीसी बनाया था तो मैं कैसे रिसर्च करता था कि कौन सी चीज़ मेरे लिए बेस्ट होगी। तो गाइज हम आ चुके हैं पीसी पे और अब हम प्रोसेसर फाइंड करेंगे जो बेस्ट हो गेमिंग के लिए एंड थोड़ी बहुत उसमें बेसिक एडिटिंग भी हो जाए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसके सिनारियो के लिए जिसके अंदर हमको अच्छे लेवल की गेमिंग करनी है और बेसिक एडिटिंग करनी है, उसके लिए इंटेल का i5 एंड Ryzen 5 AMD की तरफ से वो हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। तो देखो आप चाहो तो आप इंडिविजुअल भी फाइंड कर सकते हैं उनकी वेबसाइट्स पे जाके कि कौन कौन से प्रोसेसर अवेलेबल है, फिर उसमें से शॉर्ट लिस्ट कर सकते हैं। बट मैं आपको एक छोटा तरीका बताता हूँ, आपको क्या करने का है, वो गूगल पे लिखना है कि टॉप प्रोसेसर और गेमिंग पीसी। आप ये लिखोगे तो उसके बाद आपके पास वेबसाइट्स आ जाएंगी। तो हम शुरू की कुछ 3-4 वेबसाइट्स है जिसके अंदर हम जाके देखेंगे कि कौन कौन से वो प्रोसेसर है जो हमें बताते हैं। तो इधर आ जाते हैं, तो इसमें सबसे पहले जो आपको प्रोसेसर दिख रहा है वो है इंटेल का कोर i5 12600K। तो i5 के अंदर है 12600K, 12 जनरेशन का लेटेस्ट प्रोसेसर है। तो हम नोटपैड खोल लेते हैं और उसमें हम इसको लिख लेते हैं। ठीक है, इंटेल i5 12600K एक प्रोसेसर तो ये हो चुका है इनकी तरफ से, एंड दूसरा कोर i9 है। तो देखो ये बहुत ज़्यादा ओवरकिल हो जाएगा, इसको हम नहीं लेंगे। फिर एक है i5 12400 जो कि बजट पीसी के लिए है। ठीक है, एक हम देख लेते हैं i5 12400। उसके बाद इन्होंने एक Ryzen 9 बोल रखा है, Ryzen 9 भी ओवरकिल हो जाएगा। Ryzen 5 5600X, तो एक हो गया Ryzen 5 5600X। ठीक है, अब इसमें एक i5 10400F है, ये भी है बट देखो ये 10 जनरेशन का है और हम देखने वाले हैं लेटेस्ट जेन का, तो इसको भी हम इसमें ओमिट कर देंगे। उसके बाद इस वेबसाइट पे बस इतना ही है और किसी और पे देख लेते हैं। टॉम्स हार्डवेयर काफ़ी अच्छी वेबसाइट है, इस पर जाके चेक कर लेते हैं। तो इनके हिसाब से कोर i5 12400 बेस्ट बजट गेमिंग के हिसाब से बेस्ट रहेगा। 12400 हमने लिख रखा है। ठीक है, और इनके हिसाब से AMD Ryzen 5 5600 ऑल्टरनेट है इसका। तो 5600X हमने लिखा हुआ था, तो अब हम इसमें Ryzen 5 5600 भी लिख लेते हैं। एंड इन्होंने देखो जो Ryzen 5 5600G है ना, एंट्री लेवल का लिखा है। तो G का मतलब पता है क्या होता है, G का मतलब होता है इसके अंदर इंटीग्रेटेड GPU है और इसके अंदर कोर्स ज़्यादा हैं क्योंकि Ryzen 5 है। एक Ryzen 3 के अंदर भी G वाले प्रोसेसर आते हैं, वो थोड़े कम उसके लिए हो गए, मतलब कम पावरफुल चीज़ों के लिए हो गए। ये थोड़ा ज़्यादा पावरफुल पीसी बनेगा अगर हम Ryzen 5 लेंगे, और इसके अंदर इंटीग्रेटेड GPU भी आता है, तो ये बजट के अंदर भी बन जाएगा आपका पीसी। और उन्होंने बेस्ट बताया है i5 12600K, वो भी हमने लिख लिया है। आप चाहें तो इसमें बेंचमार्क्स देख सकते हैं, बट मैं प्रेफर करूँगा इंडिविजुअली बेंचमार्क्स देखना, इतनी ग्राफ में ढूंढने की मेहनत मुझसे तो नहीं होगी। तो इनके हिसाब से कौन कौन से हैं, इन्होंने एक Ryzen 5 5600, ऐसे तो डील्स है, बेस्ट डील्स। चलो कोई नहीं, ये जो हमारे पास प्रोसेसर हो गए ये काफ़ी है एक एग्जांपल के लिए। एक इसमें मैं 1200F भी ऐड कर देता हूँ। ठीक है, एक वो प्रोसेसर भी आता है। तो हमने देखो कितने हो गए, 3 4 5 प्रोसेसर हमने शॉर्ट लिस्ट कर दिए हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे बेंचमार्क से। इंटेल i5 12400 वर्सेस 12600K एंड 1200F। हाँ ठीक है, तो अब CPU यूज़र बेंचमार्क में जाते हैं और 12400F और 12600K के बीच में फ़र्क देखते हैं कि भाई ये दोनों में कितना फ़र्क है। ये इस प्राइस के ऊपर मत जाना आप, ये जो प्राइसेस है ना ये डॉलर्स को कन्वर्ट करके बनाया गया है, तो ये रियल प्राइसेस नहीं है। आपको रियल प्राइस देखना है, आप MD कंप्यूटर्स या वेदांत कंप्यूटर जैसी वेबसाइट है उस पर जाके आप देख सकते हैं। तो जो 12600K है वो 13% बेटर परफॉर्मेंस देता है कोर i5 12400F के। ठीक है, जो 12400F है वो अगर आपको 95% गेमिंग परफॉर्मेंस दे रहा है तो ये आपको 98% तक की देगा।
ये सारी तो मेजर देखा जाए तो ये 13% बेटर है इससे। अब इनका प्राइस डिफरेंस देख लेते हैं एक बारी। ये तो हमने इनकी वो देख ली कि प्रोसेसिंग पावर में कितना फ़र्क है। अब देखते हैं इनका प्राइस क्या है। तो Core i5 12600K कितने पे में अवेलेबल है इंडिया में? इंडिया में ये करंटली आ रहा है 26479 में। ठीक है, तो इसको हम लिख लेते हैं 26479। ठीक है, अब देख लेते हैं हम 12400F। 12400F है, वो आ रहा है 16400 में। ठीक है, इसको लिख लेते हैं हम 400 का आ रहा है 12400F। और अब देख लेते हैं 12400 कितने का है। जो 12400 है वो आ रहा है 18775 का। 12400F है आपका, वो आ रहा है कितने का था, 18775। ठीक है, अब इसमें ये कंपेयर कर लेते हैं जो Core i5 12400F और इसमें क्या फ़र्क है। ओ सॉरी 12400F नहीं, सॉरी 12400। तो देखो जो Core i5 12400 है और 12400F है, इसके अंदर फ़र्क क्या है। 12400F है ना, जैसे हमने राइजन के अंदर बताया था G वाले प्रोसेसर होते हैं, तो इसी तरीके से जो F वाले प्रोसेसर है ना इंटेल के अंदर, उनके लिए डिस्क्रीट ग्राफिक कार्ड चाहिए और इसके लिए डिस्क्रीट ग्राफिक कार्ड नहीं चाहिए। इसके अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स होते हैं। और हमने जैसे प्राइस डिफरेंस देखा था, तो जो 12400F है वो आ रहा है 18775 का, और ये आ रहा है 16400 का। अब अगर आपको गेम खेलने हैं तो आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स तो नहीं चाहिए, तो हम इसको हटा देते हैं। ठीक है, तो हमको चाहिए एक प्रॉपर ग्राफिक कार्ड, तो इसीलिए हम इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स वाले को हटा देंगे। अब हम देखते हैं Ryzen 5 5600X और Ryzen 5 5600। अब कंपेयर कर लेते हैं जो बचे हुए हमारे दो प्रोसेसर हो गए। एक तो Ryzen 5 5600, ठीक है, एंड Ryzen 5 5600X। जो Ryzen 5 5600 है और Ryzen 5 5600X है, उसके अंदर हमारे पास जो बेटर ऑप्शन है वो है Ryzen 5 5600X। ठीक है, ये जो 5600 है इसकी स्पीड, मतलब देखो इसकी स्पीड रैंकिंग काफ़ी कम आती है इसके मुकाबले, तो ऑब्वियसली यही विनर है। अब हमारे पास Ryzen 5 5600X है जो सबसे मेन कॉम्पिटिटर है, और एक अपना है Intel i5 12400F। Ryzen 5 5600X एंड Core i5 12400F के अंदर जो Ryzen 5 5600X है वो थोड़ा बेटर है 1% मार्जिन से। ये देखो सिंथेटिक बेंचमार्क्स है, रियल वर्ल्ड यूसेज वेरी कर सकती है, बट थोड़ा स्लाइट कंपैरिजन के लिए, स्टार्टिंग कंपैरिजन के लिए हम ये कंपेयर करें तो देखो अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें तो बेंचमार्क्स में 5600X बेटर है इसके मुकाबले। अब थोड़ा प्राइस देख लेते हैं, तो जो Ryzen 5 5600X है वो आपको कितने में मिल रहा है। Ryzen 5 5600X आपको मिल रहा है 18800 में अमेजोन के ऊपर, और यहीं पे हम Intel i5 देख लेते हैं एक बार वो कितने का है अमेजोन पे, फिर एक डिसेंट कंपैरिजन मिल जाएगा हमें। तो जो i5 12400F है वो मिल रहा है आपको 16384 का। अच्छा, AMD कंप्यूटर्स पे वो महंगा मिल रहा था। ठीक है, तो इसको लगाते हैं हम 16500 के अप्रॉक्स लगा देते हैं, और Ryzen 5 5600X था, ये आपको मिल रहा था 18800 कुछ का। ठीक है, एंड Ryzen 5 5600X हमारे इंडियन मार्केट में शायद मिलता ही नहीं है, मतलब बहुत कम लोग मंगाते होंगे इसलिए वो दिखाई नहीं रहा। मैंने देखा था ट्राई करके। Ryzen 5 5600 देखते हैं अगर अवेलेबल है तो। Ryzen 5 5600X ही अवेलेबल है हमारे यहाँ पे, या तो G वाला प्रोसेसर है या नॉर्मल 5600X है। 5600 नॉर्मल नहीं मिल रहा है, तो देखो इसको भी हम ओमिट कर देते। तो हमारे पास बचे 3 प्रोसेसर, एक Ryzen 5 5600X, एक Intel i5 12400F एंड Intel i5 12600K। 12600K का भी मैं एक बारी प्राइस यहाँ पे देख लेता हूँ, क्योंकि हमने सारे प्राइसेस अमेजोन पे ही चेक करे हैं, तो अब इधर ही देख लेते हैं। Intel i5 12600K 12600K अमेजोन पे आ रहा है 27770 का। इसको भी चेंज कर देते हैं। ठीक है, तो ये प्राइस रेंज है। अब आपको इसमें सबसे सस्ता मिल रहा है i5 12400F, फिर दूसरा है Ryzen 5 5600X एंड Intel i5 12600K सबसे महंगा है। तो जो अब इसमें अगर हम रैंकिंग के हिसाब से देखें तो भाई देखो जो Ryzen, अच्छा हमने उसको तो कंपेयर किया ही नहीं अभी तक, एक बारी 12600K और Ryzen 5 5600X को कंपेयर कर लेते हैं। तो जो i5 12600K है वो फास्टर है Ryzen 5 5600X से। तो अब लास्ट में जाके हमें ये पता चला है कि जो 12600K है वो बेटर है किससे, Ryzen 5 5600X से, एंड Ryzen 5 5600X बेटर किससे है, Intel i5 12400F से। तो जो इसमें सबसे वीक प्रोसेसर है वो है i5 12400F। देखो Intel i5 12400F मेरे हिसाब से इसमें बेस्ट चॉइस रहेगी, क्योंकि देखो सबसे कम प्राइस पे सबसे ज़्यादा वैल्यू जो प्रोवाइड कर रहा है ना वो 12400F है।
12600K को भी हम ऑमिट कर देते क्योंकि 28,000 रुपये मेरे को नहीं लगता स्पेंड करने एक इससे प्रोसेसर के लिए वर्थ इट रहेंगे। तो Ryzen 5 5600X बेशक बेटर है, पर बेटर खाली 1% है, और 1% बेटर के लिए मेरे हिसाब से इतना पैसा खर्च करना ज़रूरी नहीं है। तो ये तो हो गया एक तरीका देखने का। अब आ जाते हैं हम यूट्यूब के ऊपर। अब यूट्यूब पे जाके हम रियल वर्ल्ड यूसेज देखेंगे। अब हम कंपेयर करेंगे इंटेल i5 12400F वर्सेस Ryzen 5 5600X के गेमिंग रिव्यूज़ आ जाएंगे। अब देखना इधर इस वीडियो के अंदर हम ये देख लेते हैं कि गेम्स के अंदर कितने FPS आ रहे हैं दोनों प्रोसेसर के अंदर। ठीक है, i5 12400F और 5600। 12400F की तो हम बात नहीं करेंगे अभी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं 12400F और Ryzen 5 5600X के अंदर आपको कोई मेजर FPS इंप्रूवमेंट नहीं दिखा रही है, ऑलमोस्ट कंपेरेबल ही हैं। 5% भी नहीं, मतलब 2 से 3% का इंप्रूवमेंट आपको 5600X के अंदर देखा जा रहा है। ठीक है, कुछ गेम्स में, अब कॉल ऑफ ड्यूटी वॉरजोन में देखते हैं तो वॉरजोन के अंदर भी स्लाइटली बेटर, लाइक 2 से 3% ही आपको अच्छे FPS मिल रहे हैं 5600X के अंदर। और भी हम गेम्स देख लेते हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट फ्लाइट सिमुलेटर है, इसके अंदर आपको ऑलमोस्ट सिमिलर ही मिल रहे हैं, बल्कि i5 12400F के अंदर मेरे को जो लग रहा है कि बेटर ही ग्राफिक्स मिल रहे हैं Ryzen 5 के मुकाबले। 2020 में भी देख लेते हैं तो उसके अंदर भी आपको 12400X के अंदर बेटर परफॉर्मेंस मिल रही है गेमिंग की। अब देख सकते हैं यहाँ पे इधर 300 के अराउंड FPS चल रहे हैं, वहाँ 298, तो मतलब 2 से 4% इसके अंदर इंप्रूवमेंट है। फार क्राई 6 के अंदर मैं देख लेता हूँ। फार क्राई 6 के अंदर 12400F बहुत ही बेहतरीन परफॉर्म कर रहा है 12400F 5600 के कंपैरिजन में। इसके अंदर आप देख सकते हैं 12400F इसके अंदर भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। वॉच डॉग्स लीजन के अंदर भी देखो, जो सिंथेटिक बेंचमार्क्स थे मैंने आपको पहले दिखाए थे, जो आप यहाँ देख पा रहे हैं, इसमें और जो हम रियल वर्ल्ड यूसेज देख रहे हैं उसके अंदर फ़र्क पता है क्यों आता है? क्योंकि हर गेम अलग अलग प्रोसेसर्स के हिसाब से ऑप्टिमाइज्ड होता है। तो कुछ गेम्स ऐसे हैं जो AMD में बेटर होंगे, कुछ गेम ऐसे जो इंटेल में बेटर होंगे। बट अगर जनरल ओवरव्यू देखो तो i5 12400F किसी किसी गेम में 2 से 3% कम परफॉर्म कर रहा है, और किसी किसी गेम में 2 to 3% बेटर परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, अब देखो जितने FPS इसको आप में जितने FPS आपको इधर देखने को मिल रहे हैं, आपको उतने FPS नहीं मिलेंगे। ये एक CPU का टेस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ कि अगर सारे PC के स्पेक्स सेम हो और खाली CPU अलग अलग हो तो आपको कितनी परफॉर्मेंस डिफरेंस मिल रही है। तो आपको 2 से 3% का परफॉर्मेंस डिफरेंस मिल रहा है। तो इसको समराइज ऐसे कर लेते हैं कि जो i5 12400F है वो 2000 रुपये इससे सस्ता है, एंड परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट बराबर ही देता है, किसी किसी सिनारियो में ज़्यादा ही देता है। तो मेरे हिसाब से i5 12400F एक बेटर चॉइस रहेगी गेमिंग के लिए। एंड इसी के साथ मैं समअप करता हूँ। तो इस एग्जांपल के साथ आप समझ ही गए होंगे कि कैसे आप अपने लिए एक परफेक्ट प्रोसेसर या फिर CPU ढूंढ सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आपके वर्कफ्लो के हिसाब से। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप मुझे वहाँ भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और आप चाहते हैं कि अगर आपका PC मैं डिज़ाइन करके दूँ तो बहुत ही नॉमिनल फीस के बदले मैं आपको सारे कंपोनेंट डिसाइड करके दे सकता हूँ जितना जल्दी हो सकेगा। एंड आपको कोई भी मेहनत नहीं करनी है, कहीं भी ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आप उन कंपोनेंट्स को खरीदें एंड आप अपना PC बना सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, जिसके अंदर हम बात करेंगे कि कौन सा GPU आपके लिए बेस्ट रहेगा, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेस्ट रहेगा। तो तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।